तो ये माइक आता गाइस, ये जनरल खर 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 की आवाज़ आती है ना, वो इसी चक्कर। वेलकम टू बैक माई यूट्यूब चैनल। तो कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली। आज आपको जो मैं वीडियो दिखाने वाला हूँ भाई पूरी देखना, आपके लिए वो बिल्कुल सही है भाई। कि आपको पता है कि हेलमेट में कितनी ज़्यादा नॉइस आती है कितनी नहीं, तो आप अगर वीडियो देख लोगे तो आप उस प्रॉब्लम से ना छुटकारा पा लोगे भाई। तो वीडियो पे बने रहना भाई। तो है टॉपिक माइक अडेप्टर भाई, कि जैसे हम हेलमेट में जो माइक यूज़ करते हैं ना, जिससे आवाज़ वगैरह क्लियर आए, जिससे नॉइस ना आए वो। तो गाइस मैं आपको बताता हूँ कि आज मैं कौन सा माइक यूज़ करता हूँ कौन सा नहीं। तो वीडियो पे आगे बने रहें। तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना अगर मेरे चैनल पे नए आए हो। तो मैं आपको आगे नई नई वीडियो टॉपिक बताता रहता हूँ कि मोटिवेशन के ऐसे ब्लॉग वगैरह डालता रहता हूँ कि आप मुझे सपोर्ट करना। तो सबसे बेस्ट जो मुझे माइक वो लगता है मोनो का भाई, है भी अंडर 500 रुपीज़ में आ जाता है। तो आप पहले माइक चेक करो, तो फिर मैं आपको उसकी आवाज़ सुनाता हूँ। तो गाइस ये माइक है कि मैंने इसकी अनबॉक्सिंग कर दी है पहले ही। तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये माइक है, ये आता है गोप्रो के साथ, गोप्रो के लिए भाई। ये पिन आती है जो जिसकी, ये गोप्रो के साथ लगती है। तो एक्चुअली मेरे पास गोप्रो तो है ही नहीं, तो ये मेरे कोई काम की नहीं रखी है। तो ये माइक आता है गाइस, ये जेनुअल माइक है, ये देख लो आप इसकी, है ना, मोनो का। तो भाई ये मुझे पड़ रहा था कोई 400 रुपीज़ में, शायद इतना ही पड़ा था। मैं आपको लिंक डाल दूँगा बायो में, तो आप भी उसको, मैं कहता हूँ कि सबसे बेस्ट माइक है भाई। इसमें जो आवाज़ है ना भाई इतनी क्लियर आती है, और जो नॉइस आती है ना हेलमेट में, उसका इलाज भी आपको बताता हूँ, उसकी प्रॉब्लम का हल भी बताता हूँ। ये वीडियो पे बने रहें, आगे दिखाता हूँ आपको। मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने क्या सिस्टम किया है जिससे मेरी आवाज़ नॉइस बिल्कुल सही आती है भाई। ये देख लो अपना देसी जुगाड़। ये देखो मैंने क्या लगाया है भाई, ये रुई लगाई है, जो घर में रुई पड़ी होती ना भाई, वो लगाई है। ये माइक है मेरा, ठीक है, नीचे लगा। और मैंने पैडिंग देखो कहाँ लगाई है, बिल्कुल इसको इसके सामने नहीं लगाया, यहाँ पे नहीं लगाना है आपने, ठीक है। मैंने साइड पे लगाया, ये पैडिंग है इसकी, और यहाँ पे लगाया है तार इसके अंदर। और यहाँ से मैं इसको बाहर निकाल लेता हूँ, ये देख लो। तो गाइस मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाता हूँ पहले, सबसे पहले, ठीक है। इसकी आवाज़ देखो, इसकी आवाज़ सुनना कि मैंने बाहर लगाया, हेलमेट मेरी यहाँ पड़ी है। और तो आप मुझे बताना कि अब कैसी आवाज़ आ रही है। ये देखो, हेलो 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 गाइस, कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली। तो गाइस बताओ मुझे कैसी आवाज़ आ रही है। तो आप भी मुझे बताओ कि अगर ये माइक की आवाज़ देखो, है ना, कितनी ज़बरदस्त है। तो गाइस अब आपको मैं थोड़ी सी बाइक भी चला के दिखाऊंगा, ठीक है। तो ऐसे मुझे बताना कि ये माइक कैसा है, लगा आपको कैसा नहीं। तो अगर आपको इसका प्रॉपर भाई पूरी सेटिंग के लिए चाहिए होगा, और जो भी चाहिए होगा भाई मुझे बता देना। कोई भी प्रॉब्लम आ रही होगी तो मैं उसका हल बता। और ये जहाँ पे ये लगाया पहले, ये कंपनी का लगाया भाई, आपको आराम से वो एक और लेना मार्क्स लेना भाई, वो आएगा 20-30 रुपये का आएगा। तो उसको काट के ना, जैसे ये पैकिंग हुई है, इस पैकिंग को निकालो बाहर, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक कटिंग करो, उसको ना इसके नीचे अंदर डाल दो, ठीक है। और यो इस जगह को कवर कर ले, हेलमेट इस जगह, क्योंकि जो हवा होती है जब यहाँ से क्रॉस होती है अंदर जाती है सीधे माइक के ऊपर, माइक के ऊपर जाती है। तो उससे क्या, माइक की नॉइस बढ़ जाता है, ऐसे खर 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 की आवाज़ आती है ना, वो इसी चक्कर में आती है। तो ये देख लो मैंने इसको टेप वगैरह की है, और इसको रुई लगाई है कि जो मेरी आवाज़ सही हो। जो हवा लगती है ना वो भाई डायरेक्ट जो होती है, डायरेक्ट सेंसर पे नहीं पड़ती है, वो माइक के ऊपर रुई से ही क्रॉस हो जाती है आगे पीछे। तो भाई आगे बताना मुझे कैसी आवाज़ आई कैसी नहीं। तो मैं वीडियो को वहाँ पे एंड कर दूँगा। तो मेरे बायो में लिंक पड़ा होगा इसका माइक का। तो गाइस वहाँ से जाकर अगर आपको माइक अच्छा चाहिए सबसे बेस्ट, तो ये माइक ले लेना यार, मेरे लिए तो सबसे बेस्ट माइक है भाई। तो गाइस मिलते हैं आगे रोड पे। तो इसको मैं आपको इसकी टेस्ट ड्राइव करके दिखाता हूँ, बाइक भी टेस्ट ड्राइव लूँगा, तो ये आपको वहीं पे चेक करके बताऊँगा। गाइस तो मैंने बोला था कि आपको मैं रोड पे मिलूँगा, तो देखते हैं कैसी आवाज़ आ रही है कैसी नहीं। तो आप मुझे बताना कि नॉइस आ रही है या नहीं आ रही है भाई।
कि बाहर की आवाज़ कितनी आती है। अभी अभी तो गाइस फ़िलहाल मैंने पैकिंग वगैरह कोई लगाई नहीं है, जो नीचे मास्क वगैरह ना वो लगाया नहीं है मैंने। तो वो आपको उसके लिए पूरी क्लियर नॉइज़ करने के लिए ना भाई, तो उसको लगाना पड़ेगा। गाइस अभी पता नहीं मुझे कैसी आवाज़ आ रही है कि कैसी नहीं, तो देखना आप मुझे बताना, कमेंट करना कि कैसी आवाज़ आ रही है कैसी नहीं। तो माइक तो फ़िलहाल मेरा चल रहा है या नहीं चल रहा है ये मुझे पता नहीं है। तो फ़िलहाल आप मुझे कमेंट करके बताना कि माइक की आवाज़ कैसी आ रही है कैसी नहीं। तो मैंने साइड पे लगाया माइक अभी भाई, ये चेक कर लो, है ना, साइड पे लगाया मैंने। तो भाई आप मुझे बता देना, ठीक है। भाई फ़िलहाल तो यही वीडियो थी, तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। देखना अगर आवाज़ अच्छी आई होगी तो मुझे लाइक शेयर करना, कमेंट कराना। और भाई कैपकट में आप नॉइज़ पूरी क्लियर कर सकते हो आराम से, ठीक है गाइस। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में।